अरे मैया मर गया रे। अरे टॉमी टॉमी, मालिक मालिक, आप इस गड्ढे में कैसे गिर गए? मुझे अपने मालिक को किसी तरह बचाना ही होगा। मैंने उनका बहुत नमक खाया है। इस गाड़ी को अपने मुंह से पीछे खींच लेता हूँ। गाड़ी का टायर तो निकल आया। इस गाड़ी में एक रस्सी पड़ी है, इसको मुंह से पकड़कर गड्ढे में डाल देता हूँ। मालिक आप इस रस्सी को पकड़ लो। अब मैं इस रस्सी को अपने मुंह से खींचता हूँ और ये निकल आए मेरे मालिक बाहर। टॉमी आज तो तूने मेरी जान बचा ली। अब इस गड्ढे को ढक देता हूँ जिससे इसमें कोई और ना गिर जाए।